अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज आप लोगों के साथ में चिकन बिरयानी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ जिसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड थी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है 1 kg चिकन, जिसको मैं फ्राई कर रही हूँ। ये थोड़ी डिफरेंट सी रेसिपी है। यहाँ पे पहले मैं चिकन फ्राई कर रही हूँ। जब तक वो चिकन आपका इस तरह वाइट नहीं हो जाता तब तक आपने फ्राई करना है, और इसके बाद इसको साइड पे निकाल के रखते हैं। फिर कुकिंग ऑयल ले रही हूँ 1/3 कप, और अब यहाँ पे मैं इसमें कुछ इंग्रेडिएंट्स शामिल कर रही हूँ, जैसे कि सबसे पहले प्याज शामिल कर रही हूँ, 2 ऑनियंस के स्लाइस्ड। इनको इस तरह से काट देना है जैसे आपको नज़र आ रहे हैं। और इसके बाद फ्रेंड्स, प्याज फ्राई करने में थोड़ा सा टाइम तो लगता है। आप इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं तो इससे ज़रा जल्दी फ्राई हो जाएगा। जैसे ही प्याज यहाँ पे गोल्डन फ्राई हो गया है तो इसको मैं बाहर निकाल दूँगी, साइड पे रख दूँगी। एंड फिर उसके बाद फ्रेंड्स, जब जो मेन चीज़ है ना बिरयानी में वो है प्याज, जो थोड़ा टाइम लेता है फ्राई होने में। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप नमक डाल दें, थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करें तो जल्दी फ्राई हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ के मैंने यहाँ पे लिए हैं पोटैटोज़, आलू जो गोल्डन फ्राई कर रही हूँ मैं। आप इन्हें बॉयल भी कर सकते हैं, लेकिन मेरी फैमिली में इसको फ्राई करके डालते हैं और उन्हें अच्छे लगते हैं। और ये सारे इंग्रेडिएंट्स मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। जैसा आप यहाँ पे रोक के भी देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे लाल मिर्च, दालचीनी और करियंडर और यहाँ पे हल्दी शामिल की है। और इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है, जैसे कि आप बाहर से देगी बिरयानी लाते हैं या फिर रेस्टोरेंट वाली बिरयानी लाते हैं। और उसके बाद जो फ्राई किया हुआ चिकन था वो भी इसमें ही ऐड कर दिया है, और इसको थोड़ा सा यहाँ पे भूनेंगे। और उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आप लोगों के साथ मैं ये शेयर कर रही हूँ, बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी है जो कि मेरी फैमिली में बहुत पसंद की जाती है। यहाँ पे 3 to 4 टेबल स्पून मैंने यहाँ पे पानी ऐड किया, और उसके बाद यहाँ पे 3 मीडियम साइज़ के मैंने टोमेटोज़ लिए थे जिनकी प्यूरी बना दी थी। आप इसको ग्राइंडर में प्यूरी बना सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे आप सॉल्ट ऐड कर सकते हैं अपने जो आप लोगों की फैमिली में जितनी क्वान्टिटी में यूज़ करते हैं। कुछ लोग तेज़ नमक लेते हैं, कुछ कम। तो यहाँ पे सॉल्ट आप लोगों ने अपनी मर्ज़ी से ऐड करना है। उसके बाद गार्लिक पेस्ट ऐड किया है मैंने, इससे जो चिकन की स्मेल है वो ख़त्म हो जाएगी। और बिरयानी की ये क्विक सी रेसिपी है जो कि आप बहुत जल्दी से बना सकते हैं, जैसे कि गेस्ट आए हुए हों और उसी टाइम आप जल्दी से क्विकली ये रेसिपी बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो मैंने प्याज फ्राई किया था वो ऐड कर रही हूँ, और उसके बाद पुदीना और हरा धनिया भी ऐड किया है। लाल मिर्च आप 4 से 5 ले सकते हैं। यहाँ पे अब जो टाइम है आपने यहाँ पे लेना है दही योगर्ट, उसको आपने अच्छी तरह से विस्क कर देना है। और होममेड बिरयानी मसाला अब यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ, जिसकी प्रीवियस वीडियो में मैंने रेसिपी दी थी और उसका लिंक यहाँ पे नीचे शेयर भी किया हुआ है। और उसके बाद फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कितनी अच्छी खुशबू भी आ रही है। उसके बाद आलू बुखारे मैंने ऐड किए हैं, अगर आप मर्ज़ी आप चाहें तो ऐड करें, नहीं ऐड करें। और यहाँ पे पानी मैंने बॉयल करने के लिए रख दिया है, जिसमें मैंने नमक डाला है, ऑयल डाला है, लेमन जूस डाला है। विनेगर मैं अवॉइड करती हूँ, वो हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा नहीं है। और यहाँ पे गरम मसाला डाला है। और जैसे ही पानी बॉयल हो जाएगा, इसमें चावल भिगोए हुए रखे हुए थे वो ऐड किए हैं। उसके बाद साथ-साथ चेक कर रही हूँ, इनको 70% कुक करना होता है, जैसा कि सब जानते हैं। अगर कोई बिगिनर है तो उसको बता दूँ कि आपने इसको साथ-साथ चेक करना है। उसके बाद कुकिंग ऑयल मैंने यहाँ पे तेल लगा रही हूँ बिरयानी की, जो बिरयानी मसाला रेडी किया था उसका ही ऑयल निकाल के नीचे उसकी तेल से पहले उससे ग्रीस कर रही हूँ। ऊपर चावल ऐड किए हैं, और उसके बाद चावलों को अच्छी तरह से थोड़ा-सा सारी कॉर्नर्स में अच्छी तरह से उन्हें इस तरह से रखना है। और उसके बाद यहाँ पे बिरयानी मसाला मैं शामिल कर रही हूँ, हाफ़ ग्रेवी, और साथ में चिकन के कुछ पीसेस अच्छी तरह से तेल लगानी है, ताकि जब आप उसको मिक्स करें तो वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। ऊपर जो मैंने प्याज फ्राई किया था वो डाला है, हरी मिर्चें डाली हैं और टोमेटो डाला है। फिर दोबारा से यहाँ पे अगेन जो चावल थे वो डाले हैं, और फिर यहाँ पे दोबारा से जो चिकन का मसाला रेडी हुआ था वो डाला है। सेम वही प्रोसेस है तेल लगाने का, नीचे चावल डालने हैं, ऊपर मसाला, फिर ऊपर चावल, फिर ऊपर मसाला। फिर उसके बाद ऊपर जो चावल रह गए थे, राइस जो बच गए थे वो डालने हैं। और फिर उसके बाद फ्रेंड्स,
बिल्कुल एंड में पहुंच चुके हैं और बिरयानी काफ़ी अच्छी बनेगी इस तरह से। आप एक टे भी लगा सकते हैं अगर आपको वो मुश्किल लगता है। फिर जो ऑनियंस मैंने फ्राई किए थे वो मैंने साइड पे जो रख दिए थे वो डाले हैं। ग्रीन चिलीज़, यहाँ पे हरा धनिया डाला है, पुदीना डाला है, इससे काफ़ी ज़्यादा अच्छी खुशबू आती है। और फिर उसके बाद यहाँ पे फ्रेंड्स ये देखें इसकी लुक भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आएगी जब आप तेल लगाने लगेंगे। उसके बाद जब आप इसको मिक्स करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। यहाँ पे मैंने कलर भी डाल दिया है बिरयानी का, जर्दे का रंग। और ये देखिए फ्रेंड जो फाइनल लुक है वो कितनी अच्छी लग रही है। जब मैंने इसका स्टेटस लगाया तो इंस्टा पे वीडियो लगाई थी, काफ़ी ज़्यादा लोगों को पसंद आई थी। तो उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है इसको लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। एंड स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट्स। अगर आपको और कोई वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।